Today I will explain you about networking device. Hub. Hub is a central hardware device that manages flow of data across the network. हब एक हार्डवेयर सेंटर हार्डवेयर डिवाइस है जो क्या करता है, जो पूरे नेटवर्क में डेटा के फ्लो को मैनेज करता है. A hub divides a bandwidth or communication speed equally among the connected device communicate simultaneously. Hub send the data coming from a computer to all device while the one for which the data is sent accept it and other ignore it. हब बैंडविड्थ और कम्युनिकेशन स्पीड को उससे कनेक्टेड डिवाइस में बराबर बराबर रखता है. हब कंप्यूटर से आने वाले डेटा को क्या करता है, ऑल डिवाइस में सेंड करता है, जबकि जिसके लिए ये डेटा है वो उसे एक्सेप्ट करते हैं और अदर उसे इग्नोर कर देते हैं. स्विच. Just like a hub, switch is also a center hardware device that manages the flow of information among the PC and the device connected to it. हब जैसे ही स्विच भी एक सेंट्रल हार्डवेयर डिवाइस है, वो भी फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन को मैनेज करता है. पीसी एंड दूसरे डिवाइस जितने भी है उनमें उसमें क्या करता है, वो इंफॉर्मेशन का कनेक्शन इंफॉर्मेशन भेजता है. बट अनलाइक हब, स्विच सेंड द डेटा सिग्नल only to the desired device rather than sending to all. बस इसमें ये डिफरेंस है कि हब तो क्या करता है, जितना भी इंफॉर्मेशन है ना सभी डिवाइसों में सेंड करता है, बट ये एक पर्टिकुलर जो डिवाइस है जिसको सेंड करना है उसी को यह सेंड करता है. रिपीटर. A signal get weaker and destroy as the travel across a नेटवर्क. बहुत बार क्या होता है कि सिग्नल वीक हो जाते हैं एंड डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, बीच में रुक जाते हैं या आने बंद हो जाते हैं. तो रिपीटर इज अ हार्डवेयर नेटवर्क डिवाइस. रिपीटर जो हार्डवेयर नेटवर्किंग डिवाइस है दैट रीजनरेट एंड रीट्रांसमिट अस received a signal with the same strength and original or even in at a higher power. जो रिपीटर है वो क्या करता है, जो डेटा वीक हो गए हैं, डिस्ट्रॉयड हो गए हैं, उनको फिर से रीजनरेट करता है, रीट्रांसमिट करता है एंड सेम स्ट्रेंथ एंड ओरिजिनल एंड हाई पावर के साथ में रीजनरेट करता है. राउटर. राउटर इज अ हार्डवेयर नेटवर्किंग डिवाइस दैट फॉरवर्ड पैक्ड फ्रॉम वन नेटवर्क टू अनदर. राउटर यह डेटा के सोर्स एंड राउटर एक हार्डवेयर डिवाइस है जो फॉरवर्ड करता है पैक को वन नेटवर्क से अनदर नेटवर्क में. राउटर कनेक्ट टू डिफरेंट नेटवर्क सच एज लेन और अ लेन एंड अ वैन. राउटर में दो डिफरेंट कलर के नेटवर्क हो सकते हैं, जैसे लेन एंड लेन टू वैन. लेन मतलब लोकल एरिया नेटवर्क एंड वाइड area network. When wide area network, the reads the source and destination address of the data and determine the best route to follow the transmit the packet. ये क्या करता है, जो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है और उसका डेस्टिनेशन एड्रेस है उसको रीड करता है एंड डिटरमाइन करता है, निर्णय लेता है कि कौन सा रूट बेस्ट रूट है उसे मतलब जो भी डेटा से पैक है उसे ट्रांसमिट करने के लिए कौन सा रूट बेस्ट है, वो वर्क राउटर के थ्रू होता है. अब आता है कनेक्टर. अ कनेक्टर इज यूज्ड टू जॉइन टू कंप्यूटर और नेटवर्क थ्रू अ वायर्ड मीडियम. कनेक्टर भी एक हार्डवेयर डिवाइस है जो ज्वाइन करता है दो कंप्यूटर और नेटवर्क को वायर्ड मीडियम के थ्रू. RJ45 इज अ 8 वायर कनेक्टर. RJ45 क्या है, 8 वायर कनेक्टर है यूज टू कनेक्ट लेन स्पेशली फॉर अथरनेट.